हेलो हेलो एवरीवन, कैसे हो? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। हम भी अच्छे हैं। अर्चना सिंह चैनल ब्लॉग फॉर्म बिहार में आपका स्वागत है। दोस्तों गुड मॉर्निंग। मैं आज सुबह की फिर किचन में आ चुकी हूँ और मैं आज खिचड़ी बनाऊंगी। खिचड़ी बनाने के लिए अरवा चावल 1 गिलास मैं ले ली हूँ और उड़द की दाल और राहर की दाल दोनों बराबर क्वांटिटी में, मतलब 1 गिलास लिए हैं। दोनों आधा आधा गिलास करके लिए हैं। अब इसमें हम 2 लीटर पानी डाल देंगे और चावल को और दाल को दोनों को अच्छे से धो लेंगे। साफ पानी से 2-3 बार धो के इस कुकर में चढ़ा देंगे। 2 लीटर पानी हल्दी नमक डाल के मैं चढ़ा दूंगी। चलिए तब तक मैं कढ़ा बना लेती हूँ। कढ़ा बनाने के लिए मैं 2 गिलास पानी ले ली हूँ और पानी जब मेरा गर्म हो गया है तो मैं 1 चम्मच उसमें गुड़ डाल दी हूँ। गुड़ को अच्छे से घुल जाने के बाद इसमें मैं तुलसी का पत्ता, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग और छोटी इलायची इसमें डाले हैं और इसको अच्छे से पकाए हैं। पकाने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा जमाइन भी डाल दी हूँ ताकि पेट के लिए भी फ़ायदा हो जाए कुछ। और मेरे घर में सबको अभी सर्दी हो गया है, इसीलिए काढ़ा मैं बनाई हूँ और इसको मैं अब छान लूँगी। छानने के बाद मैं इसमें नींबू 2-2 बूंद डाल दूँगी ताकि मेरा काढ़ा टेस्टी और अच्छा लगे पीने में। मेरा खिचड़ी बनके रेडी हो गया। मैं उसको घी में छौंक दी, जैसे कि मिर्चाई, प्याज, आदि, लहसुन, थोड़ा सा हींग डाल के मैं खिचड़ी छौंक दी। ये देखिए मेरा प्लेट लग चुका है। आइए